डू यू ऑल्सो वांट अ रिंगटोन लाइक दिस जो आपका नाम अनाउंस करे? इसके लिए आपको सिंपली माई जियो ऐप पे आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जियो ट्यून्स का। क्लिक ऑन दिस। आफ्टर यू क्लिक ऑन इट, यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा नेम जियो ट्यून्स का। इस पे टैप करो एंड इसके बाद अपना नाम सर्च करो। आफ्टर व्हाइल यू विल हैव अ लॉट ऑफ ऑप्शंस लाइक अब इसमें से आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे टू चूज फ्रॉम डिफरेंट लैंग्वेजेस। अब जो भी आपको पसंद आए यू कैन चूज दैट। अब फॉलो कर लो गाइस 360 को एंड इस वीडियो को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ।